क्या आपने कभी बनाया है ड्राई फ्रूट और केसर वाला ठंडा ठंडा दूध? चलिए बनाते हैं। बादाम लेंगे, काजू लेंगे, पिस्ता लेंगे, 1 चम्मच पम्पकिन सीड्स और केसर को पानी में भिगोकर रख देंगे 3 से 4 घंटे के लिए, ताकि ये एकदम से सॉफ्ट हो जाएं ड्राई फ्रूट्स। अब एक मिक्सर जार में ये सब भीगे हुए ड्राई फ्रूट्स, केसर वाला पानी ऐड कर देंगे। देखिए केसर की वजह से रंग पीला हो गया है। देसी खांड डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग और दूध डाल देंगे, इलायची पाउडर डालेंगे और आइस डालेंगे और अच्छे से ब्लेंड करेंगे। इसे आप चिल्ड सर्व कीजिए एकदम बढ़िया से, ऊपर से थोड़े ड्राई फ्रूट्स और डाल दीजिए और एंजॉय कीजिए। इसे व्रत में भी आप पी सकते हैं और ऐसे भी।